रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूल करीम कई महीने पहले इस मौजू पर हमने एक छोटा सा दर्ज दिया था आज कई महीने बाद दोबारा उसकी बाज़ गश्त सुनाई दी है ख़बरों में तो इस लिहाज से सोचा खुद भी अल्लाह का खौफ करूं और दूसरों तक भी अल्लाह के अहकाम की वार्निंग उन तक पहुंचा दूं। ये केस एक औरत के बारे में है औरत अंदाज़ा लगाई औरत जो माँ भी है बहन भी है बेटी भी है, भी है बीवी भी है हर इंसान ये चाहता है कि उसकी माँ की उसकी बहन की उसकी बेटी की उसकी बीवी की इज्जत की जाए हर कौम में वो मुसलमान हो या ना हो ये आम कायदा है ये यूनिवर्सल कायदा है कि हर बहन बेटी की इसी तरह इज्जत करो जिस तरह अपनी बहन बेटी की इज्जत की जाती है मगर हम मुसलमानों पर तो ख़ास ज़िम्मेदारी है ये कौम आज से पचास साठ साल पहले जिसमें इतना वक़ार कौम के लोगों में मौजूद था कि कराची से पिशावर या लाहौर जाती हुई ट्रेन में लोग अपने बीवी बच्चों को सफ़र कराते हुए जब साथ नहीं जा रहे होते थे किसी मुसाफिर को कह देते थे कि लाहौर तक इनका ख्याल रखना अल्लाह उक् पर वो शख्स अपनी बहन और बेटियों की तरह लाहौर या पिशावर तक उनका ख्याल रखता था आज पचास साल बाद कौम का एक मौतबर हिस्सा और आम ये कौम का मजमू इलाक किस कदर गिर चुका है आज उस केस का फैसला तो आ चुका है मगर उस पर उसी तरह एक और पहलू से आज बात करनी है कि क्या वजह है कि इंसान गिरता गिरता बिल्कुल उस मुकाम पर पहुंच जाता है कि जिसे अल्लाह ने कहा था असफल साफिलन नीचों से नीच हो जाता है इंसान वही इंसान जो अशरफुल मखलूकात है वो अपने आमाल की वजह से अपने किरदार की वजह से अल्लाह ने फरमाया नीचों से नीच हो जाता है हालांकि अल्लाह ने कहा कि मैंने बेहतरीन सास पर अशरफुल मखलूकात बनाकर तुम्हें दुनिया में भेजा था जिए आखिरी खुतबा है रसूल अल्लाह सल्लाह वसलम का अरफात का मैदान है अल्लाह के रसूल को मालूम है कि उसके बाद खुद फरमाया कि मैं शायद इसके बाद मुझे ना देख सको तुम हज का खुतबा दे रहे हैं लाखों सहाबा मौजूद हैं चंद नबी तुली बातें कही हैं जिसमें एक बात है फतखुल्ला फिनसा मैं औरतों के बारे में तुम्हें अल्लाह का डरावा दे रहा हूं अल्लाह का खौफ करना औरतों के बारे में आज जब उस गरीब औरत को उस अदालत में जहां से उससे इस किस्म के सवाल पूछे गए कि कोई महजब मियाँ कोई महजब बाप कोई महजब शोहर चंद आदमियों के घर में रहते हुए भी वो बातें नहीं पूछी जा सकती उस अदालत में कितने गिर गए अदालत के वो काम, वो वकील और उसका वो बेजमीर शोहर जिसके बच्चों की अभी भी माँ है वो कि उस औरत से किस किस्म के सवाल किए गए कहाँ चली गई कौम की गैरत कौम की गैरत को छोड़िए इन वकीलों और जजों को जिन्होंने ये हज जिन्होंने ये ए, केस डील किया वो किसी निचले दर्जे पर गिर गए उन्हें भी छोड़िए हाँ काबिल मुआखजा हैं जरूर अल्लाह के यहाँ सब लिखा जा रहा है हमारा ईमान है है मगर आफरीन है पूरे मुल्क के केमाए कराम को कितने बड़े बड़े दीनदार लोग मौजूद हैं कहाँ है वो शख्स जो नारे लगाता है लब्बे क्या रसूल अल्लाह कहां गई उसकी अहमियत कहां गई अल्लाह के रसूल सलाम से उसकी मोहब्बत जब उसकी हदीस सलाम की फतख ला मैं औरतों के बारे में तुम्हें खौफ खुदा याद दिलाता हूँ क्यों नहीं दिया कोई धर्मा अपनी मर्जी के निशारों इशारों पर नाच कर सब कुछ किया जा सकता है अल्लाह और रसूल की खातिर नहीं किया जा सकता उस गरीब औरत के साथ आज इस मुकाम पर नीचे गिर गए लोग किसी आलिम दीन ने अंदाज़ा लगाए कितने बड़े बड़े आलिम दीन पढ़े ना किसी ने नहीं कहा कि अल्लाह और उसके रसूल की अहकाम की बेहुरमती हो रही है ये क्या मुकाम दिया है अल्लाह ने औरत को कुरान में ज़रा देखी है किसी औरत पर अगर कोई मुसलमान कोई तोहमद लगा दे उसकी जो दुनियावी सज़ा है तो है आइंदा अल्लाह ने कहा तमाम उम्र उसकी शहादत कबूल नहीं की जाएगी चाहे वो बाद में सच्ची शहादत दे अपनी आंखों से देख रहा हो कोर्ट में अल्लाह ने कहा अल्लाह के रसूल ने फरमाया उसकी ज़िंदगी भर शहादत ख़त्म हो गई इसलिए कि उसने किसी नेक औरत पर तो लगाई थी आज एक नेक औरत वो किसी की बीवी है बच्चों की माँ है हम अपने कलेजे पर अपना हाथ रख कर सोचते हैं कि अगर हमारे घर की बहन बेटी माँ होती तो हमारे कलेजे पर क्या गुजरती दीनदार तबकों का शौर भी कहाँ गया अवामोन्नास में पढ़े लिखे लोग हैं सिविलाइज सोसाइटी मौजूद है उनका शौर कहाँ गया कि उस औरत को इस किस्म के सवालों का भरी अदालत में अंदाजा लगाइए ये।, ये बड़े बड़े जुगारी दानिश्वर जो टीवी पर आकर बातें करते हैं इनके लिए तो ये एक इनके लिए तो एक मशगला है इन्हें क्या पता औरत की हरमत क्या होती है इन्हें क्या पता अल्लाह और उसके रसूल के अहकाम क्या होते हैं इनकी घरों की औरतों का भी वाला आलम क्या हाल होगा फरमाया अल्लाह के रसूल सलाम ने जब एक ख़बर दी उस शख्स के लिए कि जो अपने माँ बाप को गाली देता है वही तो सुना ही उसे साहबा ने कहा कि अल्लाह के रसूल क्या कोई शख्स अपने माँ बाप को भी गाली दे सकता है फरमाया जब तुम किसी और के माँ बाप को गाली दोगे तो वह तुम्हारे माँ बाप को गाली देता है यही तुम्हारा तुम्हारे माँ बाप को गाली देना है जब हम किसी दूसरों की औरतों पर उंगलियाँ उठाते हैं मेरे भाइयों मेरे अजीजों वो कम जरफ़ जजो वकीलों दानिशवर तो तुम अपनी बहन बेटियों की तरफ उंगली उठवाते हो उस मुलक में नेक लोगों की कमी है किसी ने आकर नहीं कहा किसी ने उसकी इज्जत के लिए अदालतों के बाहर आकर नारे नहीं लगाए क्या जवाब देंगे हम ना किस मुकाम पर पहुंच चुका है जिल्लत की कौन सी इंतहा है कौन सी पस्ती की इंतहा होगी वो कि जहां हमें शूर नहीं रहा ये जहां अदालतों के बाहर अवाम जाकर नहीं जमा सके बड़ी बड़ी दीनी ही जमाते हैं लाखों के लोग मजमे जमा कर लेती हैं भाई सालाना अजतमा हमारे हो जाते हैं हमारा दिन सिर्फ़ यही रह गया है कि अजतम अजतम में जाकर हम बातें सुनते रहें अमल हमारी ज़िंदगी से गारत हो गया ना खौफ खुदा है ना अल्लाह के रसूल के अहकाम की फिक्र है सब कुछ पामाल होता है हम आराम से बैठे देखते रहते हैं अल्लाह सुबहाना व लोगों को उनके सबर का बदला दे मगर ये आंखें खोलने वाली बात है कि कौम हम मजमूरी तौर पर मिन हैसल कौम हम इतने क्यों गिर गए हैं अल्लाह के रसूल सलातम ने फरमाया औरत के लिए कि तेरा घर में नमाज पढ़ना मस्जिद में नमाज़ पढ़ने से बेहतर है और तेरा घर के अंदर नमाज पढ़ना तेरा बाग घर के सहन या बरामदे में नमाज़ पढ़ने से बेहतर है फुखा ने बताया अल्लाह के रसूल वसल्लम) का मकसद ये था कि उस औरत को इतना अल्लाह के उन अहकाम से इतना पर्दा दिया अल्लाह के रसूल ने कि कल उसका भाई ये ना पूछ सके कि मेरी बहन आज नमाज क्यों नहीं पढ़ रही इसीलिए फरमाया कि छुप कर नमाज पढ़ ताकि अगर जब तुम्हें वो वक्त आए कि तेरी नमाज अल्लाह ने माफ़ की हो तब भी किसी को मालूम ना हो सके ये मकाम है औरत का और एक मुसलमान औरत अंदाजा लगाइए जो दीन पर चलने की कोशिश करती है उन दानिशवरों की तो बहन बेटी ना जाने हमारा मसला नहीं है किस तरह सड़क पर घूमती हैं, मगर वो औरत पर्दे में अदालत में भी आई पर्दे ही में जेल में है वो पर्दा जो कुरान में अल्लाह ने करने का हुक्म दिया वो उस औरत के मुंह पर है शर्म गैरत हया नहीं है तो उसके उस बेगैरत शोर को भी है जो अल्लाह ने जा अपने अदालत में खड़ा हुआ वो गंदगी वो बकवास अपने कानों से सुन रहा है वो मौसीज़ जज खुदा को क्या जवाब देंगे वो वकील जिन्होंने करोड़ों लाखों रुपए ले लिए सिर्फ दुश्मनी में किसी शख्स के लिए वो खुदा की अदालत में क्या जवाब देंगे वो अदालत जो ज़रूर सजनी है एक दिन उससे मफर नहीं है याद रखिए हर बहन बेटी की इज्जत हर औरत की इज्जत एक मुसलमान के लिए साहिब तकरीम है अल्लाह ने बताया है बनी आदम को इकराम अल्लाह ने कुरान में दिया है कि आदम की औलाद को हमने साहिब इकराम बनाया है पच्चीस करोड़ आवाम के सामने वो इकराम उसकी हुरमत तजलील की गई हर कोई खामोश बना बैठा रहा मेरे भाइयों खौफ खुदा करो इतना मत गिर जाओ किसी की दुश्मनी में ना कि कल खुदा को जवाब देना मुमकिन ना रहे तुम्हारे लिए अल्लाह मुझे और आपको तोफ़ी दे कि हम जिस तरह अपनी बहन बेटी माँ बहन बेटी की इज़्ज़त करते हैं इसी तरह किसी और की भी माँ बहन बेटी की इज्जत करना सीखें और कल जब ये ये आग आपके दरवाजे पर पहुंचे तो फिर रोना मत भाई अल्लाह हमें और आपको वो शहर दे जो कुरान और सुन्नत का शूर है वो शूर दे जो हमें लेवल देता है वो दीन वो क़ुरान जो हमें हरमत बताता है कि किसी बहन बेटी की क्या हरमत है क्या इज्जत है वो किसी किसी एक की दुश्मनी में इतना नीचे ना गिर जाए मेरा अल्लाह मुझे और आपको वो फैम दे मेरा अल्लाह मुझे वो और आपको अपना वो खौफ दे कि जो हमें गलती करते हुए याद रहे कि मैं एक दिन अपने खुदा के सामने खड़ा हूँ क्या जवाब दूंगा व मैन व मालैनबला व आखिर दावाना अनिलहमदल रबीआलमीन